दुनिया के सबसे खतरनाक जंगलों में से एक कांगो जंगल। यहाँ के हर कोने में छुपा है एक राज। यहाँ की रातें भयानक होती हैं। अजीब अजीब आवाजें, अंधेरे में चमकती आंखें और वो चीखें जो आज तक एक रहस्य बनी हुई हैं। कहते हैं इस जंगल में एक छाया है जो हर रात शिकार ढूंढती है। अगर आप भाग्यशाली नहीं हुए तो ये छाया आपको कभी भी छोड़ती नहीं। क्या आप इस जंगल की हिम्मत कर पाएंगे? कांगो के जंगल का रहस्य जानने के लिए सब्सक्राइब करें।